सो हेलो यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। सभी को ईद मिलाद मुबारक हो। और आज छुट्टी है तो आज हम लोग जाएंगे मनोर। एंड उससे पहले आप लोगों को फटाफट दिखाते हैं, हम लोगों ने लगाया है एक नया एग्जॉस्ट आफ्टर मार्केट। एंड बहुत बढ़िया साउंड आ रहा है उसका। मैंने उसके ऊपर कोई वीडियो नहीं बनाया है, आप लोगों को बताया नहीं है कहाँ से, उसके बारे में डिटेल्स। तो फटाफट नीचे चलते हैं। निकलने से पहले आप लोगों को एक छोटा सा वीडियो बना के दिखाते हैं कि एग्जॉस्ट कैसा लग रहा है, उसका साउंड कैसा आ रहा है। तो ये खड़ी है अपनी बाइक, उसका फटाफट से कवर उतारते हैं। ये रहे अपनी बाइक और ये अपना चैनल का नाम। कल ही वॉश कराया है बाइक, बहुत मस्त लग रही है। बहुत कीचड़ हो गया था। एंड दिस इज़ द एग्जॉस्ट भी काफ़ी सूट हो रहा है बाइक के साथ। पता नहीं कौन सा है, ये आफ्टर मार्केट ही है बट एक्रा है कि क्या है पता नहीं। काफ़ी सारे एग्जॉस्ट देखे थे हम लोगों ने ऑप्शन में, एससी तो आउट ऑफ ऑप्शन ही था। अंदर बहुत ही गंदा साउंड आता है एंड अपने को चाहिए था थोड़ा स्मूथ साउंड, ताकि पुलिस भी परेशान ना करे। एंड इसीलिए ऑप्शन में था अपने पास R1M वाला एग्जॉस्ट या फिर एक्रा का छोटा वाला एग्जॉस्ट। सो ऑप्शन में अपने पास था R1M लुक वाला एक्रा या फिर एक्रा का छोटा वाला एग्जॉस्ट। एंड इंटरसेप्टर में भी काफ़ी टाइम से सोच रहा था कि एग्जॉस्ट लगाना है बट उसका एग्जॉस्ट काफ़ी महंगा आ रहा था, इसीलिए लगाया नहीं। इसका काफ़ी सस्ता मिल रहा था आफ्टर मार्केट, तो सोचा कि चलो इस पे एक्सपेरिमेंट करते हैं। एंड कुर्ला CST मार्केट से मैंने ख़रीदा है ये। कुर्ला गया था मैं बैंड पाइप चेक करने के लिए, वहाँ पे एग्जॉस्ट भी दिख गया तो लगा लिया है। एंड फटाफट आपको इसका साउंड चेक करवाते हैं। तो ये इसका साउंड आइडल पे। एंड दिस इज़ विद DB किलर। अपने को DB किलर के साथ वाला एग्जॉस्ट चाहिए था ताकि अपना सिटी में जो राइड हो उसमें DB किलर लगा के चला पाऊँ मैं। एंड जब हाईवे पे निकलेंगे तो DB किलर निकाल लेंगे। अपना मैक्सिमम ऑफ द टाइम सिटी में ही होता है। तो आप देख रहे हो काफ़ी अच्छा साउंड आ रहा है। ये आइडल पे है। अभी इसका DB किलर निकालते हैं फटाफट और आप लोग को इसका एक्चुअल साउंड दिखाते हैं, जो एक्चुअल मज़ा है। इसके लिए अपने को लगेगा एक 5mm का एलन की, जिससे वो DB किलर ईज़िली निकल जाता है। तो फटाफट निकालते हैं और आप लोगों को साउंड सुनाते हैं। तो इसका DB किलर निकाल दिया है और अब देखो इसका माउथ, ये रखा है इसका DB किलर। और अब चेक करते हैं इसका साउंड। ज़्यादा लाउड रैप नहीं कर सकते। अभी हम लोग कैसे बिल्डिंग के सोसाइटी में खड़े हैं, किसी का कंप्लेंट नहीं आना चाहिए। सो कैसा लगा आप लोगों को साउंड? बहुत ज़बरदस्त साउंड आता है विदाउट DB किलर। जब भी मुझे हाईवे पे निकलना होता है तो मैं ऐसे ही DB किलर निकाल के चलाता हूँ। एंड सिटी के अंदर DB किलर लगा के, ताकि ज़्यादा किसी को परेशानी ना हो और ज़्यादा इरिटेटिंग भी ना लगे एंड पुलिस भी अपने को परेशान ना करे। सो यस, ये था साउंड। एंड कैसा लगा आप लोगों को एग्जॉस्ट, कमेंट करके ज़रूर बताएं। टिल देन टेक केयर, बाय।